आखिर इन फेमस लोगों की आवाज कैसी थी? सबसे पहले है फेमस चार्ली लोगों की चैपलिन, आवाज। जिनके शो ज्यादातर बिना आवाज के ही होते थे, लेकिन आज इनकी आवाज आप सुनी लो। I'm sorry, but I don't want to be an emperor. इसका That's आवाज not my ऐसे होता business. था। I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. नेक्स्ट है अल्बर्ट आइंस्टाइन, जिनकी अल्बर्ट आवाज कुछ आइंस्टाइन। ऐसी थी। Mass and energy are both are but different manifestations of the same thing. अलग ही नेक्स्ट बोला है करते महात्मा गांधी जी, जिनकी आवाज कुछ ऐसी थी। Whatever the result of the mission that brought me to London, नेक्स्ट है नाजी जर्मनी का डिक्टेटर एडोल्फ हिटलर, एडोल्फ जिसकी हिटलर का आवाज आवाज। कुछ ऐसी थी। Meine Arbeit für richtig hältst. Ob du glaubst, dass ich fleißig